ना कभी बारिश में खुलते नहीं, कभी कभी और अटक जाते हैं, बंदा खींचता रहता है, छाड़ के खींचता नहीं, अटक ही जाते हैं। और कभी कभी तो हवा इतनी तेज चल जाती है कि छाता जिसको ऐसे होना चाहिए वो ऐसे हो जाता है। और कभी कभी तो वो पूरा ही टोपा ही उड़ जाता है उसका, वो खाली डंडी रह जाती है। आदमी ना फिर पानी गड्ढा देखने के लिए यूज करता है इसको, तो छाता तो उड़ गया। सही है। अच्छा, बरसात में जिनके पास तो कार होती है उनका ठीक है, क्योंकि घर से तैयार होकर के जाके ऑफिस के बाहर ही निकलना है। जो बेचारे बसों ट्रेनों में जाते हैं उनकी बड़ी हालत खराब होती है। एक तो छाता यूं पकड़ा आता है, ऊपर से दोनों हाथ से पैंट, और ऐसे चल रहे होते हैं जैसे लैंडमाइन बिछी होती। इतना आगे नहीं देखते जितना पीछे देख के जाते कि गाड़ी तो नहीं आ रही, गाड़ी आ रही तो रेमो डिसूजा बन जाते हैं। छाता आगे करते थे पानी में पड़े हैं। ऐसे लोग ना जब कोई छींटे उड़ा के जाए ना तो गाड़ी वाले को तो गाली देते हैं झट से, बाइक वाले को कभी नहीं देते, उनको पता है सुन लेगा, गाड़ी वाला तो सुनेगा नहीं। अरे छोटे शहरों में आप देखना, बारिश होते ही ना उससे पहले तूफान आता है तो लाइट बंद कर देते हैं ताकि किसी को झटका वटका न लग जाए। अच्छा, बरसात का रोमांटिक मौसम, ऊपर से